हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक चाइना का बोर्ड है 32 इंच में। इसमें ये मॉडल नंबर है। इसमें अक्सर साउंड का फॉल्ट आता है, तो मैं आपको बताता हूँ अक्सर इसका फॉल्ट क्या निकलता है। इसका फॉल्ट आता है आवाज़ में थोड़े से ब्लिंकिंग आना शुरू, यानी कि रुक रुक के चल आती है आवाज़। तो ये साउंड आईसी मैंने चेंज किया, इससे फॉल्ट नहीं निकला और अक्सर इसका फॉल्ट होता भी नहीं है इस बोर्ड में। ये मैंने सिस्टम आईसी चेंज Subscribe. की है। ये वाला ये आईसी आप देख रहे हैं, ये आईसी जो है ये RDX वाला ये आईसी मैंने चेंज किया है। तो इसके चेंज करने से अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ ओके हो गई और ये अक्सर मैंने फॉल्ट निकाला है। तो ये आईसी आम ये वाले बोर्ड जो है 8331 वाला या इस तरह वाले चाइना वाले बोर्ड, इनमें ये आईसी आम मिल जाता है। ये बोर्ड मेरे पास पड़ा हुआ था, इसमें चैनल का इशू आ रहा था, तो ये बोर्ड हमने निकाला हुआ था। इसका आईसी चैनल आईसी ख़राब था, तो इसका आईसी मैंने निकाल के तो इस बोर्ड को लगा दिए और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सेट ओके हो गया। बहरहाल मैं आपको चला के ओके करके दिखाता हूँ। ये मैंने स्पीकर फिट कर लिए, ये स्पीकर साथ एडजस्ट करके तो मैं आपको मुकम्मल तौर पे ये 1 मिनट इसको मैं सेट करके सही करके लगा के तो मैं आपको मुकम्मल तौर पे इसकी आवाज़ भी चेक करवाता हूँ। और ये बेहतरीन हो गया। ये जो RD वाला मॉडल है ना, 83 वाला स्पेशली, इसमें अक्सर यही ऑडियो को फॉल्ट आता है और ये फॉल्ट सिस्टम आईसी का ही होता है, ऑडियो आईसी का नहीं होता। तो बहरहाल ये यूएसबी लगा के मैं आपको आवाज़ चेक करवा देता हूँ। फॉल्ट तो मैंने निकाल लिया हुआ है, तो बहरहाल ये मैं यूएसबी करके ये मैं आपको आवाज़ भी चेक करवा देता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये सेट ओके हो गया है। तो जिन भाइयों के ये सेट पड़े हुए हैं या ये बोर्ड निकले हुए हैं, तो बहुत आसानी है। ये वाला सिस्टम आईसी चेंज करेंगे, ये आईसी ओवरऑल मार्केट से तो नहीं मिलता, अलबत्ता ये चाइना वाले बोर्डों में अक्सर यही लग के आता था। तो ये आप लगा लें तो इससे मसला जैस हो जाएगा। और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपके तामन का बहुत बहुत शुक्रिया। ये चेक करें आवाज़, अभी ये आप चेक करें जी। Sitting in my room with the thought on my mind.